आनंद जी, आपके लिए शायरी जरा ध्यान से सुनिएगा। मैंने ये शायरी को बड़े प्यार से सिर्फ आपके लिए बनाया है। चलिए फिर शायरी को स्टार्ट करते हैं बिना समय को गवाए हुए। क्या कहूँ तुम्हें आनंद जी, क्या कहूँ तुम्हें, ख्वाब कहूँ तो बिखर जाओगे, दिल कहूँ तो टूट जाओ, दिल कहूँ तो टूट जाओगे। लो तुम्हारा नाम जिंदगी रख देते हैं, कि लो तुम्हारा नाम जिंदगी रख देते हैं। मौत से पहले मेरा साथ कभी न छोड़ पाओगे, मेरा साथ कभी न छोड़ पाओगे।